السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، آج 16 شعبان کا دن ہے، اور جیسے کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ شب برات 15 تاریخ کو منائی جاتی ہے. شب برات کی حقیقت کیا ہے؟ شب برات کس چیز کا نام ہے؟ کیا مذہب اسلام میں شب برات کی کوئی حیثیت ہے؟ اس کے بارے میں ویڈیو نہیں بناتا، لیکن مجھے کچھ انٹرنیٹ پر کچھ علماء کرام کے نوٹس یا مضمون ملا، جس کی وجہ سے میں یہ ویڈیو بنانے پہ مجبور ہوا کہ نہیں، مجھے بھی اس کے متعلق ویڈیو بنانی چاہیے. مجھے معلوم ہے کہ شب برات کی حقیقت کیا ہے، لیکن ہمارے کچھ مسلمان بھائی ایسے بھی ہیں جن کو یہ پتہ نہیں کہ شب برات کے دن کیا کیا کرتے ہیں. آئیے ہم ان کا بھی کچھ نظارہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کچھ علماء کرام یہ کہتے ہیں. دیکھیں آپ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ کیا چیزیں کہ شب برات ایک ٹاپک کے طور پر لکھا ہے کہ شب برات بے شمار رحمتوں برکتوں کی رات ہے، اس کا ایک لمحہ بھی بہت قیمتی ہے. اور اس کے علاوہ لکھتے ہیں کہ اس معزز رات کے پیش نظر بالخصوص نوجوانوں سے پرخلوص گزارش ہے کہ وہ مساجد میں رہ کر زیادہ سے زیادہ عبادت کا اہتمام کریں. یہ بات ماشاءاللہ بہت اچھی ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ مساجد میں رہیں، اچھی بات ہے. یہ خاص کیوں ہو کہ شب برات کے دن ہو، یا اس کے علاوہ رمضان کے موقع پہ لیلۃ القدر یہ رات آتی ہے، اس میں بھی کریں، اس میں اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن شب برات کو ایک تہوار کے طور پر مان لینا، جیسے کہ انہوں نے کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، اپنے گناہ کی مغفرت طلب کریں، رزق کی کشادگی اور چاہے تو دعا قبولیت کے لیے خصوصی دعا کریں. ماشاءاللہ انہوں نے بہت اچھی بات لکھی ہے، لیکن انہوں نے اور خاص بات یہ لگا دی کہ کچھ وقت کے لیے قبرستان جا کر اپنے مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کریں. کیا وجہ ہے کہ اس شب برات کی رات کو ہی صرف قبرستان جائیں اور مرحومین کے لیے دعا کریں؟ اس کے علاوہ پھر کوئی دن ایسا نہ ہو جو مرحومین کے لیے دعا کی جائے، یہ پتہ نہیں، معلوم نہیں کہاں سے لے کر آئے یہ بات. اور اپنے قریب کے بزرگان دین کی مزارت پر حاضری ضرور دیں، نعوذ باللہ من ذالک، مزارت پر حاضری بھی دیں. یہ معلوم نہیں کہاں کہاں سے اپنی بات کو کہہ ڈالتے ہیں، اس کی کوئی جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، جبکہ اللہ رب العالمین کا کہہ رہا ہے کہ قل ہو اللہ احد، کہ اللہ رب العالمین میں ایک ہے، تو پھر مزارات میں حاضر ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ تو بالکل شریک ہے، کھلم کھلا شریک شرک ہے، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک کرنا ہے. اور اس طرح کہہ رہے ہیں کہ سعادت دارین کی دعا کریں، میں سعادت دارین کی دعا کرنا اچھی بات ہے، مگر قبرستان اور مزارت پر جانے میں اسلامی اخلاق و آداب کا پورا خیال رکھیں. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کہاں سے لے کر آ گئے کہ شب برات کے دن قبرستان جائیں، مزارات پر حاضری دیں، کریں، مغفرت کریں، معلوم نہیں. اس کے علاوہ اور مجھے ایک دوسرا ایک کوٹ ملا کہ شب برات کے نوافل مع فضیلت، اس ٹاپک پہ تحت معلوم نہیں اس ٹاپک میں کیا کیا انہوں نے گل کھلائے ہیں. یا ہم دیکھتے ہیں کچھ کہتے ہیں کہ نماز مغرب کے بعد میں نوافل کے فضائل بیان کر رہے ہیں شب برات کے موقع پہ، کہ نماز مغرب کے بعد 6 رکعت نوافل اس طرح پڑھیں کہ 2 رکعت نماز نفل برائے درازی عمر بالخیر پڑھیں. معلوم نہیں، پتہ نہیں کہاں کہاں سے اسی طرح سے انہوں نے آپ انہیں پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے کیا کیا گل کھلائے ہیں. ایک بات یہاں لکھے ہیں کہ جو شخص شب برات ہے 14 تاریخ کی آفتاب ڈوبنے سے قریب 40 مرتبہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اور 100 مرتبہ درود شریف پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے 40 برس کے گناہ کو بخش دے گا. معلوم نہیں یہ کہاں کہاں سے لے کے آ جاتے ہیں کہ 40 برس کے گناہ بخش دے گا اور کیا کیا کریں گے، اور ان کے لیے بیشت میں حوریں خدمت کے لیے دی جائیں گی،
मालूम नहीं अपनी बात को कहाँ से कहना चाहते हैं। इसी तरह से बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ है, जिसको मजहब बनाकर लोग पेश करते हैं। हाँ, एक बात इन्होंने बहुत अच्छी लिखी है कि सलात व तस्बीह पढ़ने का तरीका, ये बहुत माशाल्लाह इन्होंने बहुत ठीक ही लिखा है। गति इसमें कोई हवाला नहीं है, लेकिन फिर भी इन्होंने ठीक लिखा है कि शब बरात ये नमाज पढ़ें, अच्छी बात है नमाज पढ़े तो नेकी के लिए। एक पूरे हिंदी में भी है, अब दोनों में से जिसको भी चाहे पढ़ सकते हैं कि इन्होंने क्या क्या गुल खिलाए हैं और लोगों को किस राह पे ले जाना। इसी वजह से मैंने ये सोच समझा कि शब बरात की हकीकत क्या है, शब बरात की फजीलत क्या है, इसकी हैसियत क्या है, ये शब बरात में आतिशबाजी करते हैं जो लोग उनकी क्या वजह है, क्यों करते हैं, कुतुब हदीस के शुरुआत में इसके सबूत हैं या नहीं। नंबर 5 के हर बिदात के जब नहीं है तो वो क्या है, बिदात है, और हर बिदात गुमराही होती है। इसके अलावा कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह की शब बरात के मुतालिक आतिशबाजी करना, इसी तरह से चरागा करना, कब्रिस्तान में जाना और ना जाने क्या क्या खुराफात करते हैं इनके मुतालिक, इनकी शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया की राय क्या है। इसी तरह से कुरान वाज़ह रहनुमाई करता है शब बरात के मुतालिक, इसी तरह से कोई भी खुराफात ऐसी हो इसके मुतालिक हमारे कुरान और हदीस क्या रहनुमाई करता है, और रहनुमाई करने के साथ साथ हम उनके तदारुक के लिए क्या कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में मैं ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो आइए मैं शुरू करता हूँ कि शब बरात की हकीकत और हैसियत क्या है। इस मौजू पर ये पहला वीडियो है, शायद के इस तरह के वीडियो अब तक आपको आखिर तक देखें, जिससे आपको ये मालूम हो जाएगा कि शब बरात क्या है, इसकी हकीकत क्या है, इसको हम क्यों मनाते हैं, क्या वजह है। तो दोस्तों मोहतरम नाज़रीन, आइए शुरू करते हैं कि शब बरात की हैसियत क्या है और इसको किस तरह गुजारना चाहिए। सुन्नत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी क्या रहनुमाई करती है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत और अकीदत रखने वाले सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन का इस मामले में क्या रवैया था, इन शब बरात के मामले में क्या रवैया था, ये वो बातें हैं जिन पर गौर व खोज़ करना नहायत ज़रूरी है। वाकई ये है कि आज उम्मत मुस्लिमा ने शब बरात को त्यौहार समझ लिया है, और साथ ही इसके कुछ मखसूस मरासिम भी मुकर्रर कर रख लिए हैं जिनकी शिद्दत से पाबंदी की जाती है। जिस तरह मुहर्रम एक त्यौहार बन चुका है, इसी तरह दूसरे नंबर का त्यौहार शब बरात है। लेकिन हकीकत क्या है, हकीकत यह है कि यह एक बनावटी और खुद साख्ता त्यौहार है। माफ़ कीजिएगा मेरा जुमला कुछ सख्त है, लेकिन सख्त इस वजह से है क्योंकि ये बिल्कुल बनावटी है। ना कुरान में इसका कोई तज़किरा है, ना ही अहदीस में। सहाबे किराम रज़ियल्लाहु अजमाइन के दौर में तारीख से भी इसका कोई पता नहीं चलता, और ना ही इब्तदाई ज़माने के बुजुर्गान दीन ही इस त्यौहार की त्यौहार को इस्लामी त्यौहार करार देते हैं। दर हकीकत इस्लाम रस्मों और त्यौहारों का मजहब है ही नहीं, ये तो एक सीधा और माकूल मजहब है जो फजूल कामों में वक्त मेहनत और दौलत की बर्बादियों से बचाकर जिंदगी की ठोस हकीकतों की तरफ तवज्जो दिलाता है, और उन कामों में आदमी को मशगूल करना चाहता है जो दुनिया और आखिरत की फलाह व बहबूदी का जरिया हों। ऐसे मजहब से ये तवक्को करना कि वो साल में एक दिन हलवे पकाने और आतिशबाजियां छोड़ने के लिए मखसूस करेगा, ये सब बातें अक्ल से बाहर तर हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के लिए इस किस्म के रस्मों और त्यौहार पसंद नहीं किए, बल्कि अगर उस जमाने में ये और इस किस्म के दिगर खुराफात अंजाम दी जाती तो लाजिमन उसको हुक्मन रोक दिया जाता, और जो ऐसी रस्में इस ज़माने में जो मौजूद थी उसको रोका भी गया। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इस तरह की जो रस्में थी, खुराफात थी, उनको रोका भी गया। लेकिन बात यहाँ जाती है कि शब बरात के मुतालिक जो फजीलतें बयान की जाती है
उसकी क्या हकीकत है। जैसे कि मैंने आपको शुरू के वीडियो में दिखाया कि इसकी फजीलतें, नवाफिल, इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें बताई, इनकी हकीकत क्या है। आइए हम उसको भी जानते हैं कि इनकी हकीकत क्या है, शबे बारात की फजीलत की हैसियत क्या है। देखें, आप इनको देख सकते हैं कि शबे बारात के दिन लोग किस तरीके से काम दुआएं करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। ये मंजर जो है कब्रिस्तान का है, आप बाज़ाहिर देख सकते हैं मंजर कब्रिस्तान का है। इस रात की ये फजीलत बयान की गई कि इसमें किस्मतों के फैसले किए जाते हैं, नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक, किस्मतों के फैसले किए जाते हैं। क़ज़ा क़द्र ए अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानते हैं, इसके अलावा कोई पैदाइश और मौत के मामला तय होते हैं, लेकिन ये सब रिवायत ज़ईफ़ हैं और हर एक की सनद में कोई ना कोई कमज़ोरी मौजूद है। इसलिए हदीस की कदीम तर और ज़्यादा मोतबर किताबों में कहीं इनका जिक्र नहीं मिलता। यानी ये हदीस, इस तरह की हदीसें तो आती है लेकिन वो सब के सब अहदीस ज़ईफ़ हैं, जिनका जिक्र बुखारी, मुस्लिम वगैरह में नहीं मिलता। ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई चीज़ इस्लामी लिटरेचर में मिलती है तो वो ये कि एक दफ़ा शाबान की 15वीं शब को हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिस्तर पर ना पाया और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने के लिए निकली। ढूंढते ढूंढते बकरी के कब्रिस्तान पहुँची, वहाँ आपको मौजूद पाया। वजह दरियाफ्त करने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात को अल्लाह ताला आसमान दुनिया की तरफ तवज्जो फरमाता है और कबीले कल्ब कि भेड़ों के जिस कदर बाल हैं, उस ज़माने में कबीले कदर कल्ब जो भेड़ों भेड़ और बकरियाँ वगैरह पालते थे उसकी तरफ इशारा है कि इस कदर इंसान, उसी कदर इंसानों के गुनाह माफ़ करता है। इन इस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान के गुनाह भी माफ़ करता है। लेकिन हदीस के मशहूर इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह ने इस रिवायत को भी ज़ईफ़ करा दिया है, बिल्कुल ज़ईफ़ करा दिया है, और अपनी तहकीक ये बयान की है कि इसकी सनद सही तौर पर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तक नहीं पहुँचती। ताहम अगर उनकी कोई असलियत तस्लीम भी कर ली जाए तो हद से हद बस इतना ही नतीजा निकाला जा सकता है कि इस रात में इबादत करना और अल्लाह ताला से मग़फ़रत की दुआ करना एक अच्छा फ़ेल है, जिसे इनफरादी तौर पर लोग करें तो सवाब पाएंगे। इससे बढ़कर के कोई ऐसी चीज़ इन रिवायतों से साबित नहीं होती जिससे ये समझा जाए कि 14वीं तारीख को या 15वीं शब इस्लाम में ईद करा दिया जाए या ईद करा दिया गया या कोई इज्तिमाई इबादत मुकर्रर की गई, जैसे कि कहा गया कि मस्जिदों में जमा हों इज्तिमाईत के साथ। इसी तरीके से हलवे और आतिशबाजी का मामला तो खैर इस कदर खुला हुआ है कि जो शख्स कुछ भी इस्लाम के मुतालिक जानता है वो पहली ही नज़र में ये कह देगा कि इन चीज़ों की पाबंदी इस मज़हब की रूह के ख़िलाफ़ है। लेकिन इनकी हकीकत क्या है? जो मस्जिद में जमा होती हैं, हलवे खाती हैं और पता नहीं नवाफिलों का एहतमाम किया जाता है, इसकी हकीकत क्या है? आइए हम उसको भी जानते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रमज़ान की आमद से पहले ही शाबान के महीने में एक ख़ास कैफियत तारी हो जाती थी और ये बात हदीस की ज़्यादा मोतबर किताबों से साबित है। रमज़ान का महीना वो है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से पैगंबरी जैसी अजीम शान मनसब पर मामूर किया गया और कुरान जैसी लाजवाल किताब के नुज़ूल का आगाज़ हुआ। इस वजह से न सिर्फ रमज़ान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मामूली तौर पर इबादत फरमाया करते थे बल्कि इससे पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत में आम दिनों के मुकाबले ज़्यादा मसरूफ़ हो जाया करते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रमज़ान के सिवा साल के बाकी 11 महीनों में सिर्फ शाबान ही ऐसा महीना था जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब से ज़्यादा रोज़े रखते थे, यानी इस महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़े रखते थे, बल्कि तकरीबन पूरा महीना ही रोज़े रखते
گزر جاتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طرز عمل اپنی ذات کے لیے خاص تھا اور اس گہری روحانی تعلق کی بنا پر تھا جو نزول قرآن کے مہینے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا۔ رہی عام مسلمان، تو ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت فرما دی تھی کہ ماہ شعبان کے آخری 15 دنوں میں روزے نہ رکھا کریں، کیونکہ اس میں یہ اندیشہ تھا کہ اگر عادتاً لوگ اس مہینے کے آخری دنوں میں روزے رکھنے لگے تو رفتہ رفتہ یہ ایک لازمی رسم بن جائے گی اور رمضان کے فرض روزوں پر خامخواہ 10-15 روزہ مزید روزوں کا اضافہ ہو جائے گا، اور اس طرح لوگوں پر وہ بار پڑ جائے گا جو خدا نے ان پر نہیں رکھا ہے۔ لیکن شعبان کے موقع پہ آتش بازی کرنا اور آتش بازی کی ابتدا کرنا، مسجدوں میں آتش بازی کرنا، مسجدوں میں چراغاں کرنا، قبرستان میں چراغ روشن کرنا، ان کی کیا حقیقت ہے؟ تو آئیے ہم دوسرے ویڈیو میں اس کے بارے میں دیکھتے ہیں ان کی کیا حقیقت ہے۔ ہم نے جب یہ جان لیا کہ ان کی شعبان کی شب برات کی حقیقت کیا ہے، تو پھر ہم دوسرے ویڈیو میں یہ دیکھیں گے کہ مسلمانوں میں آتش بازی کی ابتدا کیسی ہوئی، وہ بھی شعبان کے موقع پہ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔